ଗୋଟିଏ ଶହୀଦ ବିଧବା ପତ୍ନୀ ମୋର ପାଇଁ ଶ୍ରେୟ। ତ ଏ ମାଟିର ଦୟା ଆମେ ସମସ୍ତେ ଆଜି ଖୋର୍ଦ୍ଧାରେ ଯେଉଁଭଳି ଅନ୍ୟାୟ ଅନୀତି ଦୁର୍ନୀତି ବେଳିଚା ଭ୍ରଷ୍ଟାଚାର ଜମି ମାଫିଆ ଆଜି ତାମିଲନାଡୁ ଲୋକ ଆସିକିରି ସାରା ଖୋର୍ଦ୍ଧାକୁ କିଣି ବିକିବା ପାଇଁ ଚାହିଁଛନ୍ତି ତା ଉପରେ ପ୍ରତିବାଦ ହବ। ନୂଆ ଖୋର୍ଦ୍ଧା ତିଆରି ହବ ଏକ ବିକଶିତ ଖୋର୍ଦ୍ଧାର ଦୃଢ଼ ସଂକଳ୍ପ ଆମର ଏବଂ ସ୍ୱାଧୀନତାର 75 ବର୍ଷ ଭିତରେ ଏ ଖୋର୍ଦ୍ଧାରେ ଯାହା ନ ହେଇପାରିଛି ଆଗାମୀ 5 ବର୍ଷରେ ହବ। ଡବଲ ଇଞ୍ଜିନ ସରକାର ହବ ଏବଂ ଭାରତୀୟ ଜନତା ପାର୍ଟିର ସରକାର ପୁଣି ଥରେ ଖୋର୍ଦ୍ଧାରେ ନୂଆ ନୂଆ ବିକଶିତ ଖୋର୍ଦ୍ଧା ତିଆରି କରିବ। ଖାଲି ଆପଣମାନେ ଟିକେ ଆଶୀର୍ବାଦ ଦେବେ ଆପଣମାନଙ୍କର ସେବା କରିବା ପାଇଁ। ଏତିକି କହି ଆପଣଙ୍କୁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଦୃଢ଼ ହସ୍ତରେ ନିବେଦନ କରିବି ଆପଣମାନେ ଦୁଇଟି ପଦ୍ମ ଗୋଟିଏ ପଦ୍ମକୁ ଭୋଟ ଦେଇ ଭାରତର ଯଶସ୍ୱୀ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କୁ ତୃତୀୟ ଥର ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ଭାବରେ ନିର୍ବାଚିତ କରିବା ସହିତ ଆଉ ଗୋଟିଏ ପଦ୍ମକୁ ଦେଇ ଓଡ଼ିଶାର ବ୍ୟବସ୍ଥା ପରିବର୍ତ୍ତନ ଓଡ଼ିଶାର ରାଜନୈତିକ ସାମାଜିକ ବ୍ୟବସ୍ଥା ପରିବର୍ତ୍ତନ ଏବଂ ଖୋର୍ଦ୍ଧାର ଏକ ବିକଶିତ ଖୋର୍ଦ୍ଧା ତିଆରି କରିବା ପାଇଁ ଆପଣମାନେ ଆଶୀର୍ବାଦ ଦେବେ। ଜୟ ହିନ୍ଦ। ପ୍ରଶାନ୍ତ ଯୋଗ୍ୟ ମହୋଦୟ ଆଜି ଏଭଳି ସଭାରେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ହାର୍ଦ୍ଦିକ ଅଭିନନ୍ଦନ ସ୍ୱାଗତ। ଆମ ଗହଣରେ ଆଜି ଆସି ପହଞ୍ଚିଛନ୍ତି ଯାହାକୁ ଆମେ ଦୀର୍ଘ ସମୟ ଧରିକି ଅପେକ୍ଷା କରୁଛୁ। ଆଜି ଏ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମର ମୁଖ୍ୟ ଅତିଥି ଆଜିକାଲି ବିଜୟ ସଂକଳ୍ପ ସମାବେଶରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମର ଯୁବମୋର୍ଚ୍ଚା ତରଫରୁ ଆମର ମୁଖ୍ୟ ଅତିଥିଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରାଯାଉଛି ଫୁଲ ଦଳ ନେଇକିରି। ଆଜି ଆମ ଗହଣରେ ଅଛନ୍ତି ଆଜିକାର ଏ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମର ଆମର ସମସ୍ତଙ୍କର ଅତି ପ୍ରିୟ ଆମ ଦେଶର ନେତା ଦେଶର ପ୍ରତିରକ୍ଷା ମନ୍ତ୍ରୀ ପୂର୍ବତନ ଗୃହମନ୍ତ୍ରୀ ମୋର ନେତା ତାଙ୍କ ସାଙ୍ଗରେ ଦୀର୍ଘ 40 ବର୍ଷରୁ ଉର୍ଦ୍ଧ୍ୱ ମୁଁ କାର୍ଯ୍ୟ କରିଛି। ଆଜି ସେ ମାର୍ଗଦର୍ଶକ ଆଜି ଆମକୁ ଆଉ କେହି ନୁହନ୍ତି ଆମର ଅତି ପୂଜନୀୟ ଶ୍ରୀ ରାଜନାଥ ସିଂ ଆମ ଗଣରେ ଉପସ୍ଥିତ ଅଛନ୍ତି। ଆମର ପ୍ରିୟ ନେତ୍ରୀ ଇଏ ଭୁବନେଶ୍ୱର ଲୋକସଭାର ସାଂସଦ ଭାରତବର୍ଷର ସର୍ବଶ୍ରେଷ୍ଠ ସାଂସଦ ଭାରତୀୟ ଜନତା ପାର୍ଟିର ରାଷ୍ଟ୍ରୀୟ ପ୍ରବକ୍ତା ଅପରାଜିତା ଷଡ଼ଙ୍ଗୀ ଆମମାନଙ୍କର ସମସ୍ତଙ୍କ ପ୍ରିୟ ନେତ୍ରୀ 4.5 କୋଟି ଓଡ଼ିଆଙ୍କ ନେତ୍ରୀ ଆମ ଗଣରେ ଉପସ୍ଥିତ ଅଛନ୍ତି। ଆମ ଗଣରେ ଜିଲ୍ଲା ସଭାପତି ଆମ ଗଣରେ ଅଛନ୍ତି ରଶ୍ମି ମହାପାତ୍ର ନିକୋଜ ବାବୁ ଦୀପୁ ବାବୁ ବାସନ୍ତୀ ଅପା କୁନିଲତା ସ୍ୱାଇଁ ସମସ୍ତେ ପଚାରୁଛନ୍ତି ଅନ୍ୟାନ୍ୟ ନେତୃବୃନ୍ଦଙ୍କ ମଞ୍ଚାଶୀର ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି। ସର୍ବପ୍ରଥମେ ମୁଁ ଅନୁରୋଧ କରିବି ଆମ ସମସ୍ତଙ୍କର ପ୍ରିୟ 4.5 କୋଟି ଓଡ଼ିଆଙ୍କ ନେତ୍ରୀ ଭୁବନେଶ୍ୱର ଲୋକସଭା ସାଂସଦ ଅପରାଜିତା ଷଡ଼ଙ୍ଗୀ ମହୋଦୟ ଆଜି ଅପରାଜିତା ଷଡ଼ଙ୍ଗୀଙ୍କୁ ଡାକିବା ପୂର୍ବରୁ ଅପରାଜିତା ଷଡ଼ଙ୍ଗୀ ଆଜି ଆମର ମୁଖ୍ୟ ଅତିଥି ଶ୍ରୀଯୁକ୍ତ ରାଜନାଥ ସିଂଙ୍କୁ ଉତ୍ତରୀୟ ଦେଇକରି ସମ୍ବର୍ଦ୍ଧିତ କରିବେ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମର ଏ ମାଟିର ଲଢୁଆ ପୁଅ ଖୋର୍ଦ୍ଧା ମାଟିର ପାଇକ ପୁଅ ଆମର ପ୍ରିୟ ବିଧାୟକ ପ୍ରାର୍ଥୀ ପ୍ରଶାନ୍ତ ଜଗଦେବ ଉତ୍ତରେ ଦେଇକି ଆମର ପ୍ରିୟ ସାଂସଦଙ୍କୁ ସମ୍ବର୍ଦ୍ଧନା ଜଣାଇବେ। ପ୍ରିୟ ସାଂସଦଙ୍କୁ ସମ୍ବର୍ଦ୍ଧନା ଜଣାଇ ପ୍ରଶାନ୍ତ ଜଗଦେବ ମହୋଦୟ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମର ବିଧାୟକ ପ୍ରାର୍ଥୀ ପ୍ରଶାନ୍ତ ଜଗଦେବଙ୍କୁ ଯୁବମୋର୍ଚ୍ଚା ନେତା ସମରେଶ ଏବଂ ଅନ୍ୟାନ୍ୟ ମାନେ ଉତ୍ତରେ ଦେଇକି ସ୍ୱାଗତ କରିବେ। ବର୍ତ୍ତମାନ ମଞ୍ଚାସୀନ ସମସ୍ତ ନେତୃବୃନ୍ଦଙ୍କ ଉତ୍ତରେ ଦେଇ ସ୍ୱାଗତ କରିବା ପାଇଁ ମୁଁ ଯୁବମୋର୍ଚ୍ଚା ନେତାମାନଙ୍କୁ ଅନୁରୋଧ କରୁଛି। ବର୍ତ୍ତମାନ ମୁଁ ଅନୁରୋଧ କରିବି
आम समस्त प्रिय भुवनेश्वर लोकसभा सांसद राष्ट्रीय प्रवक्ता भारतीय जनता पार्टी भारतीय जनता पार्टी सर्वश्रेष्ठ सांसद लोकसभा श्रीमती अपराजिता षडंगी को अनुरोध करी सी तर वक्तव्य रखिए अपराजिता षडंगी महोदय आदरणीय राजनाथ सिंह जी
पाखरे कहिबा तांको प्रतिश्रुति दबा जे खुर्दा विधानसभा अंचल रो मतदान हार वोटिंग परसेंटेज हमको बढ़ई बार छ जेंती हेले बढ़ई बार छ। बंधुगण केंद्र रे प्रधानमंत्री मोदी जी तृतीय थर पय आसु छंती एते कोनसी संदेह नाही संदेह अछि कि निश्चित भाव रे से आसु छंती हां ना ना हां आउ के सुबी मो जोर हां ना ना मोदी जी आसु छंती मोदी जी आसु छंती पछरे जे छंती कोन तो मोदी जी आसु छंती हां तृतीय थर पय मोदी जी आसु छंती। बंधुगण गोटे कथा कहिथे तीन दिन तले मु खुर्दा अंचल गोटे गाँव में बुलूली से मत जड़े व्यक्ति आसिक कहले आज्ञा आप निर्वाचन प्रचार निजपाई करूँ ना विश्वास करोक ठीक कथा कह मत कह निजपाई निर्वाचन प्रचार करूँ ना मुझे कहीं करी ना मत कहले आमे जेंती हेले मोदी जी को आनिबा जेहेतु से देश पाई आवश्यक छंती मोदी जी देश पाई आवश्यक छंती। बंधुगण इंग्रेजी रे कहा जाए आप सब शिक्षित लोग प्रबुद्ध लोग खुर्दा जिला हेडक्वार्टर रहउछंती इंग्रेजी रे कहा जाए The country needs Prime Minister Modi. संपूर्ण देश को प्रधानमंत्री मोदी जी आवश्यकता रही। बंधुगण दीटा लक्ष्य प्रधानमंत्री मोदी जी रखी प्रथम 2027 सुधा आम देश को विश्व तृतीय सबुठ बड़ अर्थव्यवस्था बनेबार अछि तृतीय सबुठ बड़ अर्थव्यवस्था धन्यवाद भाई माने धन्यवाद एई उत्साह दरकार आज थारु 25 पर्यंत एई उत्साह दरकार प्रधानमंत्री मोदी को तृतीय थर पर देश प्रधानमंत्री करवा पड़ो एपटे शुणु ना मोदी जी को ना ना से दिल्ली में अच्छा शुणे बंधुगण आप मानन कर आशीर्वाद रे आप मानन कर सहयोग रे मु 5 वर्ष लोकसभा सदस्य थी आप मानन कर सांसद थी मोदी जी कहि छंती जे 2047 सुधा आम देश विकसित देश रो तालिका रे आसीबो से की पाई तार मूल दुआ एबे थारु तैयारी होबो औ आम प्रधानमंत्री मोदी जी को तृतीय थर पर आनवा को पड़ समस्त मुंड को छात देवार अच्छी समस्त घर को पाइप वाटर सप्लाई देवार अच्छी समस्त घर में शौचालय हो बिजली हो घर पर्यंत लाइट हो अवसंरचना विकास हो खुर्दा आमर आहुरी आग को जाओ एक पाई मोदी जी दरकार किंतु बंधुगण केवल प्रधानमंत्री मोदी जी को दिल्ली रे आदिले होब नाही आमगु आम राज्य रे सरकार परिवर्तन करिवार अछि बीजू जनता दल रो सरकार
धन्यवाद भाई आप मैंने मत उत्साहित कर बंधुगण आपको बीजु जनता दल को गुड बाय कहिबार छि एटा हम समस्त अंतर मिलित दायित्व सामूहिक दायित्व बंधुगण आम राज्य रे आमको मोदी शासन दरकार भारतीय जनता पार्टी और सरकार दरकार आमको स्वच्छ पारदर्शी शासन दरकार प्रधानमंत्री मोदी जिंद्र मार्गदर्शन रे चालू थिबा सरकार दरकार बंधुगण किछि दिन तले माननीय मुख्यमंत्री महोदय को विषय आदरणीय अमित शाह जी कहले आमर गृहमंत्री से कहले आम राज्य को ठीके भाई भौणी माने सुनिबे आम राज्य को जड़े सक्रिय मुख्यमंत्री दरकार जड़े सुस्त मुख्यमंत्री दरकार जड़े युव मुख्यमंत्री दरकार आम भाषा रे ओडिया भाषा रे कथा होतिबा मुख्यमंत्री दरकार से दिपाई भारतीय जनता पार्टी का सरकार का बंधुगण आप माने विस्मित हेबे जानी की विस्मित हेबे जे बेकारी समस्या दृष्टि रो आम राज्य देश रे प्रथम अछि प्रथम नंबर रे ओडिशा राज्य 42% टिके सुनिबे 42% शिक्षित युवक और युवती बेरोजगार अछंती बेकार अछंती 23 वर्ष होगानी बीजू जनता दल रो सरकार रही दादन खटिबा पाई हजार हजार आमर भाई भौणी माने अन्य राज्य को जाउछन मुंड पिछ आय जदि कहिबी पर कैपिटा इनकम 29टा राज्य रे आम राज्य तल रु 5टा राज्य भीतर अछि भाई भौणी माने आम को बेरोजगारी दूर करिवार अछि आम को दारिद्र दूर करिवार अछि सेवा सुशासन गरीब कल्याण विकास ए सब विषय ऊपर आधारित प्रधानमंत्री मोदी जी को सरकार दरकार बंधुगण आप समस्त को मोर विनम्र निवेदन जे आदरणीय प्रधानमंत्री जी जे निवेदन करिसंती जे प्रार्थना अपन को करिसंती ताकु हमे सम्मान दबा स्वीकार करिबा एबे आपन पचारन तो कोन प्रार्थना 3 दिन तले आम प्रधानमंत्री बोलांगीर जाई भाई भौणी माने के सुनिबे प्रधानमंत्री जी को कथा उठिला प्रधानमंत्री जी बोलांगीर जाईथिले सेठी गोटे कथा कहिले आप मान को कहबा को चाहिबे से कहले के हे ओडिशा वासी आप माने 23 वर्ष बीजू जनता दल को देले ई कछि किंतु वर्तमान 5 वर्ष केवल 5 वर्ष भारतीय जनता पार्टी को दियंतु सरकार गठन करबा पाई ओडिशा राज्य रे आमे देखै दबु विकास रो अर्थ कोन होछ आमे देखै दबु विकास रो प्रगति प्रकृति कोन होछ आउ गोटे कथा से कहले 5 वर्ष भीतरे भारतीय जनता पार्टी रो सरकार ओडिशा राज्य रे आमो राज्य को देश रो नंबर 1 राज्य रे परिणत करबो नंबर 1 राज्य ओडिशा राज्य नंबर 1 राज्य आमे करबा तो नंबर 1 राज्य प्रधानमंत्री मोदी जी को सरकार आने वाला जी गरीब शोषित वंचित पीड़ित युवा महिला चासी समस्त को पाई काम करथिबा सरकार दरकार आप समस्त को मोर विनम्र निवेदन विनम्र निवेदन आप समस्त को मोर विनम्र निवेदन
जे ए थर ओडिशा राज्य रे भारतीय जनता पार्टी रो सरकार गठन करबा आई गोटिए कथा जे जगन्नाथ रथ को जड़े लोक टाणी नाही आम समस्त को मिसी की जगन्नाथ रथ को टाणा को पड़ो खुर्धा विधानसभा वक्तव्य शेष करवा पूर्व कह खुर्धा विधानसभा पाखापाखी खुर्धा विधानसभा पाखापाखी लक्षे भोट गला थर दे आप समस्त अभूतपूर्व समर्थन पाई एथर प्रशांत जगदेव बाबू अच्छा प्रशांत जगदेव बाबू अच्छा गणेश जगदेव बाबू अच्छा आपको विधायक भी दरकार और सांसद भी खुर्धा विधानसभा दरकार प्रत्येक बूथ आपको लीड नेबार अच्छी एटा किए करे दूसरी अपराजिता सारंगी
और यहाँ की विधानसभा के प्रत्याशी श्री प्रशांत जी लगते यहाँ के प्रभारी श्री जीवन साधु और कोऑर्डिनेटर श्री वेद्य कांडे, डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट श्री रश्मि महापात्र और इस सभा में मौजूद मेरे सभी सम्मानित बहनों और भाइयों, आप सबसे मैं क्षमा चाहूंगा कि चाहते हुए भी 10 दिन पहले एक सार्वजनिक सभा में बोलने के बाद मंच से उतरते समय पैर में चोट लग गई थी, इस कारण मैं बैठकर आप लोगों के सामने बोल रहा हूं। आप लोगों ने बहुत ही गर्मजोशी के साथ हम लोगों का अभिनंदन किया है, स्वागत किया है। मैं जानता हूं भारत की परंपरा है, शिष्टाचार का तकाजा, स्वागत अभिनंदन और सलाम दुआ कभी एक तरफा नहीं होना चाहिए। इसलिए मैं भी अपनी तरफ से शीश झुकाकर आप सभी अहलो भाइयों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं और आप सभी का मैं स्वागत करता हूं। उड़िया को नहीं बोल सकता, वैसे उड़िया बहुत ही प्यारी लैंग्वेज है, इसमें कहीं दो राय नहीं, लेकिन मैंने सोचा कि भी उड़िया में नहीं बोल सकता हूं तो कम से कम कुछ शब्दों का उपयोग उड़िया का मुझे करना चाहिए। इसलिए एक ही उपस्थिता आयो मौरी माननकु मोर जुहा, मैंने भाइयों यह भी मुझे बताया गया है कि खोर्दा नामक यह जगह जहां पर यह सार्वजनिक सभा हो रही है, यह पाइका विद्रोह से जुड़ी हुई है और यहीं से पाइका विद्रोह की शुरुआत हुई है। मैं पाइका विद्रोह के अमर सेनानी तृतीवा पाकशाही और बक्शी जगबंध अजय राजगुरु जी की स्मृति को सर्वप्रथम मैं नमन करता हूं। मुझे यह बताया गया है कि हमारे विधानसभा के प्रत्याशी प्रशांत जी अमर शहीद तृतीवास पाठशाही, ये हमारे इस परिवार से जुड़े हुए हैं, यह सब हम लोगों के लिए एक गौरव की बात है। राजो आज आपके बीच आया हूं, मैं अपराजिता सारंगी जी के लिए आया और आपके विधान सभा के प्रत्याशी प्रशांत जी के लिए आया। हमने प्रशांत जी को भी बोलते हुए सुना है और साथ ही साथ अपराजिता जी को बोलते हुए यहां भी सुना है और की संसद में तो बोलते हुए अपराजिता को कई बार हमने। मैंने भाइयों में विश्वास के साथ कह सकता हूं, चाहे वो उड़ीसा की विधानसभा हो अथवा भारत की संसद हो, लोकसभा हो, जब भी आवश्यकता पड़ेगी केवल यही की समस्याओं को नहीं बल्कि देश की समस्याओं को भारत की संसद में प्रभावी तरीके से आवाज देने का काम यदि कोई कर सकता है तो आपकी अपराजिता सारंगी ही कर। प्रशासनिक सेवा में रहने के बावजूद किस प्रकार का सेवा भाव मैंने अपराजिता सारंगी के अंदर देखा है, जनता के प्रति उनके दिल में जो हमने तर्पण देखी, मेरे भाइयों मुझे भी बेहद आश्चर्य होगा। सामान्यतः जो नौकर साह होते हैं, बड़े नौकर साह होते हैं, जनता के साथ उनका उस हद तक लगाव नहीं हो पाता है जिस हद तक का लगाव मैंने अपराजिता सारंगी के अंदर आप लोगों के प्रति देखा। आप यहां तक उड़ीसा का प्रश्न है अच्छी तरह जानते हैं, यहां पर 50 वर्षों तक कांग्रेस की हुकूमत रही है, 25 वर्षों से यहां पर बीजेपी की हुकूमत है। इस बार उड़ीसा राज्य के अंतर्गत जहां जहां भी हमारे दौरे हुए हैं, जितने भी हमारी सार्वजनिक सभाएं हुई हैं, बहनों भाइयों मेरा विश्वास पक्का हो गया, केवल मेरा ही विश्वास पक्का नहीं हुआ बल्कि भारत के माने जाने राजनीतिक विश्लेषक भी मानते हैं कि इस बार लोकसभा की सीटों पर भी भारतीय जनता पार्टी को उड़ीसा में शानदार विजय हासिल होने जा रही है और उड़ीसा में 75 वर्षों के बाद भारतीय जनता पार्टी के स्पष्ट बहुमत के साथ सरकार बन रही है। भारतीय जनता पार्टी और दूसरे राजनीतिक पार्टियों में सबसे बड़ा अंतर मेरे बहन भाई है, अन्य राजनीतिक पार्टियों को आपने देखा होगा जो वह जनता से वादे करती हैं, अपने वादों को सरकार बनाने के बाद भूल जाती है,
उनके कहने और करने, उनके कृति और कथन, उनके वर्ड्स और डीड्स एक बहुत अंतर होता है। इसीलिए आपने देखा होगा कि कभी कभी कोई झूठ बोलता है, लोग कहते हैं ये नेताजी है, भारत की राजनीति पर यह विश्वास का संकट या क्राइसिस ऑफ क्रेडिबिलिटी कांग्रेस ने पैदा किया, बीजेपी ने पैदा किया। लेकिन मैं विश्वास के साथ कह सकता हूं, भारत की राजनीति में पैदा हुए विश्वास के संकट को चुनौती के रूप में किसी ने स्वीकार किया है तो भारतीय जनता पार्टी ने स्वीकार किया है। मैं यकीन दिलाना चाहता हूं, जो भारतीय जनता पार्टी बोलेगी, चाहे जिस हद तक जाना हो, अपने वादे को पूरा करके ही वो दम ले। मैं पढ़े लिखे लोगों से कहना चाहता हूं, 1954 से लेकर आज तक भारतीय जनता पार्टी के घोषणा पत्रों को उठाकर कोई देख ले, जो हमने कहा हमारी सरकार बनेगी, संसद में स्पष्ट बहुमत मिल जाएगा तो चुटकी बजाकर इन सारे वादों को हम पूरा करेंगे। धारा 370 जिसके तहत जम्मू काश्मीर को विशेषाधिकार प्राप्त था, हम बराबर कहते चले आए, जिस दिन हमको बहुमत मिल जाएगा भारत की संसद, हम धारा 370 इसको चुटकी बजाकर समाप्त करेंगे और आपके लिए काम लेकर के दिखा। 1984 के बराबर हम लोग कहते चले आए, जिस दिन हमको संसद में बहुमत मिलेगा, उस दिन ऐसी परिस्थितियां यहाँ पर पैदा होंगी, पक्का विश्वास, इसके पीछे आस्था थी, अयोध्या की धरती पर भव्य राम का मंदिर बनकर रहेगा। गठबंधन हम लोग ये नारा लगाते थे कि हम राम लला आएंगे और मंदिर यही बनाएंगे। हमारे विरोधी ये पूछते थे आहा राम लला आएंगे मंदिर यही बनाएंगे, लेकिन तारीख नहीं बनाएंगे। 22 जनवरी की तारीख आ गई जब हमारे प्रधानमंत्री ने धर्माचार्यों के मार्गदर्शन में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा कर दी। और मैं कहना चाहता हूं कि रामलला अपनी झोपड़ी से निकलकर, अपनी कुटिया से निकलकर कहने भाइयों अपने महल में प्रवेश कर चुके हैं, भारत में राम राज्य का आगाज होकर रहेगा। लोग ये कहते हैं कि राम राज्य क्या होता है, कैसे राम राज्य है। मैंने कहा कि जिन लोगों के अंदर अपने कर्तव्य के प्रति जानकारी, कर्तव्य वो सेंस ऑफ रेस्पॉन्सिबिलिटी पैदा हो जाएगी भारत में, उसी दिन मैं मान लूंगा कि भारत में राम राज्य आ गया। क्योंकि आप कभी जानते हैं कैकेयी के अधिकार बोध के कारण हमारा अधिकार है भारत को भी राजा बनना है, इसीलिए सारा संकट पैदा हुआ था। राम राज्य भी मैं पूरी तरह से आपको तुम धीरे धीरे जनता में भी अपने कर्तव्य के प्रति एक बोध, कर्तव्य के प्रति एहसास, कर्तव्य के प्रति जानकारी बनती जा रही है, इसलिए राम राज्य है। हम लोगों ने कहा था हमारी सरकार बनेगी, 3 तलाक की प्रथा को हम समाप्त करेंगे। हमारे विरोधी यह कहते हैं आप दूसरे धर्म के मामले में क्यों बोल रहे हैं। बहन भाई हिंदू हो, मुसलमान हो, ईसाई हो, यहूदी हो, जो भारत का नागरिक सभी भाई भाई हैं। हम जाति पंथ और मजहब के आधार पर कोई भेदभाव नहीं करना चाहते, लेकिन चाहे वो मुसलमान हो, ईसाई हो, यहूदी हो, जो भी भारत का नागरिक है, हर की माता बहन बेटी हमारी भी माता बहन बेटी है। बहन भाइयों हम लोग यह मानते हैं यदि किसी धर्म की माता बहन बेटी के साथ कोई जुल्म होता है तो सरकार बने या न बने, सरकार भाड़ में जाए, हम उस माता बहन बेटी के साथ खड़े रहेंगे, यह भारतीय जनता पार्टी का। इसीलिए 3 तलाक की प्रथा को हम लोगों ने समाप्त कर। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, कांग्रेस ने लंबे समय तक उड़ीसा में हुकूमत की, 50 वर्ष, 25 वर्षों तक बीजेपी ने किया। मुझे बताया गया कि भगवान जगन्नाथ का जो रत्न भंडार है उसकी चाबी नहीं मिल रही है, कुंजी नहीं मिल रही है। मेरे भाइयों मैं दावा तो नहीं करता,
लेकिन इसके तह तक जाने की हम लोग कोशिश करेंगे अपनी सरकार बनने के बाद। कहां गई वो पूंजी? इस देश के साथ ये लोग करना क्या चाहते हैं? ये भी आपने देखा हो, इसके पहले भी सरकारें नहीं है। अच्छा, 52 वर्षों तक कांग्रेस की सरकार इस देश में भी रही है, उड़ीसा में भी रही है। भ्रष्टाचार का बहुत बड़ा, केंद्र की सरकारों में मेरे बहनों भाइयों, शायद ही कोई सरकार रही हो कांग्रेस की जिसके ऊपर भ्रष्टाचार के आरोप न लगे। लेकिन मैं बच्चे की शोर पर कह सकता हूं, चाहे आदरणीय अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार रही हो, चाहे आज हमारे नरेंद्र मोदी जी की सरकार हो, भारत ही नहीं दुनिया का कोई व्यक्ति उंगली उठाकर नहीं कह सकता किसी मंत्री के ऊपर कोई भ्रष्टाचार की लाग लगी। मैं आपको याद दिलाना चाहता, गरीबी हटाने की बात पंडित जवाहरलाल नेहरू की करते, गरीबी हटाने की बात श्रीमती इंदिरा गांधी ने, राजीव गांधी ने, डॉक्टर मनमोहन सिंह ने भी, केवल उनके लुभावने भाषण के चक्कर में आकर लोग उनको अपना समर्थन दे देते थे, फलाने का प्रधानमंत्री बन जाएगा तो हमारी गरीबी दूर हो जाएगी। जनता की आंखों में फूल झोंक कर इन लोगों ने राजनीति की। लेकिन आपने देखा हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी के बनने के बाद जो भी सोशल वेलफेयर सामाजिक कल्याण की उन्होंने योजनाएं प्रारंभ की हैं और जिस तरीके से भारत की गरीबी को कम करने के लिए उन्होंने कदम उठाए हैं, यह मैं नहीं कह रहा हूं, नीति आयोग कह रहा है। केवल नीति आयोग ही नहीं कह रहा है, अंतर्राष्ट्रीय जगत की फाइनेंशियल फर्म्स इस बात की दावा कर रही हैं, भारत में 7-8 वर्षों के अंदर ही भारतीय प्रधानमंत्री मोदी ने करिश्मा कर दिया है, 25 करोड़ लोगों को पावर्टी लाइन के बाहर करने में कामयाबी हासिल। क्या हमारे कांग्रेस और बीजेपी के दोस्तों को दिखाई नहीं देता? यही राजीव गांधी, मेरे भाइयों, में किसी प्रधानमंत्री की कभी आलोचना नहीं करता। मेरी मान्यता यह है, प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री होता है वो व्यक्ति नहीं होता है, वो संस्था होता है। लेकिन राजीव गांधी जी ने एक बार अपनी मजबूरी जाहिर करते हुए कहा था, मैं क्या करूं, मैं दिल्ली के बैंक से 100 पैसा भेजता हूं लेकिन नीचे लोगों की जेबों में केवल 14 पैसा पहुंच पाता, शेष भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ जाता। इस चुनौती को किसी प्रधानमंत्री ने स्वीकार नहीं किया, इस चुनौती को आजाद भारत के इतिहास में किसी प्रधानमंत्री ने स्वीकार किया है तो हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी ने स्वीकार किया। जनधन आधार और मोबाइल का क्या इसी त्रिमूर्ति उन्होंने तैयार कर दी, क्या दिल्ली के बैंक से 100 पैसा चलता है बहनों भाइयों तो 100 का 100 पैसा आपके खाते में पहुंचता है। भ्रष्टाचार भाषण देकर समाप्त नहीं किया जा सकता, भ्रष्टाचार समाप्त करना है अथवा उसको कम करना है तो व्यवस्था में परिवर्तन लाने की आवश्यकता है और उस काम को हमारी सरकार ने किया है, हमारे प्रधानमंत्री। इन लोगों की एक भी ऐसी सरकार नहीं है जिस सरकार पर भ्रष्टाचार के आरोप न लगे। कांग्रेस की सरकार में मंत्रियों को भ्रष्टाचार के आरोप कारण जेल की हवा खानी पड़ी, आरोप ही नहीं दुनिया का कोई व्यक्ति उंगली उठाकर कह दे कि मोदी जी के किसी मंत्री के दामन पर कोई भ्रष्टाचार की दाग नहीं। आपकी बीजेपी नवीन बाबू में कुछ कहना नहीं चाहता, खुलेआम भ्रष्टाचार यहां पर हो रहा था और आप चुप्पी साधे हुए बैठे थे, भ्रष्टाचार प्रत्यक्ष आप अपनी आंखों से देख रहे, उड़ीसा को लूटा जा रहा था, किसी राज्य के विकास के लिए 25 वर्षों का समय बहनों भाइयों या कोई कम समय नहीं होता। किस तरीके से हमारे प्रधानमंत्री ने सरकार चलाई है दुनिया में भारत का कद बढ़ा है मेरे बहनों भाई। पहले भी मैं विदेशों में जाता रहा, दुनिया के मंचों पर अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर मुझे बोलने का अवसर प्राप्त हुआ। पहले भारत के बोलने की बारी आती थी
बहुत सारे दुनिया के दूसरे देश के लोग मीटिंग छोड़कर चले जाते, भारत बोलने वाला है, कमजोर देश है, गरीब देश है, क्या हमारे बारे में धारणा बनी? भाइयों आज आपको जानकर खुशी होगी, आज यदि अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर भारत कुछ बोलता है, दुनिया कान खोलकर सुनती है भारत बोल क्या रहा है, यह भारत की हैसियत सारी दुनिया में है। धन दौलत के मामले में, देश की अर्थव्यवस्था के मामले में 2004 से लेकर 2014 तक हम दुनिया में 11वें स्थान पर थे, 10 साल लगातार डॉक्टर मनमोहन सिंह जी की हुकूमत में, लेकिन हमारे प्रधानमंत्री ने करिश्मा कर दिया मेरे रहने में। 2014 के बाद 8 वर्षों के अंदर ही हालत यह हो गए, जो भारत हमारा दुनिया में धन दौलत इकोनॉमी अर्थव्यवस्था के मामले में 11वें स्थान पर था, वह जंप लेकर 5वें स्थान पर आ गया। और मैं नहीं, दुनिया की सारी वित्तीय संस्थाएं, अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्थाएं, फाइनेंशियल फर्म अब यह दावा कर रही हैं, कमाल कर रहा है भारत, जिस तरीके से आगे बढ़ रहा है वह दिन दूर नहीं है कि 2027 आने के पहले ही यह भारत धन दौलत के मामले में, अर्थव्यवस्था के मामले में दुनिया की टॉप 3 कंट्री में आकर खड़ा हो जाएगा। हमारे दिल की कोई इच्छा पूछे, हसरत यदि पूछे, तो मैं कहना चाहता हूं भारत को विश्व की महाशक्ति बनाना चाहते हैं, भारत को केवल धनवान भारत की हम नहीं बनाना चाहते, भारत को हम विश्व की महाशक्ति बनाना चाहते हैं। लेकिन भारत को विश्व की महाशक्ति बनाना चाहते हैं, दुनिया के किसी देश पर आक्रमण करने के लिए हम भारत को विश्व की महाशक्ति नहीं बनाना चाहते, हम विश्व की महाशक्ति यदि बनना चाहते हैं तो दुनिया के कल्याण के लिए हम बनना चाहते हैं, क्योंकि भारत के ही ऋषि और मनीषी थे जिन्होंने पूरे विश्व को ही अपना परिवार माना। हमने आज तक दुनिया के किसी देश पर, रक्षा मंत्री होने के नाते कहना चाहता हूं, दुनिया के किसी देश पर हम लोगों ने ना तो कभी आक्रमण किया है, ना तो दुनिया के किसी देश की 1 इंच जमीन पर कब्जा किया। हमारा पड़ोसी देश पाकिस्तान है, बराबर नापाक हरकतें करता था, कहने को पाक लेकिन हरकतें नापाक। कितनी आतंकवादी वारदातें इस देश में होती है, शायद ही हिंदुस्तान का कोई राज्य हो जहां पर आतंकवादी वारदातें न होती रही। 2008 में मुंबई में हमारे आईपीएस ऑफिसर्स आतंकवादियों के गोली के शिकार हुए, यही कांग्रेस की सरकार थी। लेकिन बहन भाइयों, हमारे प्रधानमंत्री ने 56 इंच का जो सीना होना चाहिए उन 56 इंच के सीने ने करिश्मा दिखा दिया। आज काश्मीर वैली में, काश्मीर घाटी में एक दो छिटपुट घटनाओं को छोड़कर हिंदुस्तान में कहीं पर आतंकवादी वारदातें करने की कोई जरूरत नहीं कर पाई। लोगों के समझ में आ गया है भारत अब यह कमजोर भारत नहीं है, भारत के अंदर वह ताकत है, भारत सीमा के इस पार भी मार सकता है, और जरूरत पड़ी तो सीमा के उस पार भी जाकर भारत मार सकता है। यह भारत की ताकत। अब तो यूके के लोग, यूके जानते होंगे पाक अफ्रीका काटे, यूके के लोग यह मांग कर रहे हैं कि हम भारत के साथ रहना चाहते हैं, पाकिस्तान के साथ नहीं रहना चाहते। 3-4 साल पहले ही मैंने कहा था, परिस्थितियां बनी, किसी पर आक्रमण करने की हमको कोई जरूरत नहीं पड़ी। और 2 दिन पहले मैंने एक वीडियो देखा कि पीओके के लोग पाकिस्तान का झंडा उतार रहे थे, पीओके में पाक अफ्रीका काफी में पाकिस्तान का झंडा उतार रहे थे कि हमको पाकिस्तान का झंडा स्वीकार नहीं। भारत की ताकत का करिश्मा। और मुझे आश्चर्य होता है पाक अफ्रीका कश्मीर में किस प्रकार से ह्यूमन राइट मानवाधिकार का उल्लंघन हो रहा है, ह्यूमन राइट वायलेशन हो रहा है,
और इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन, अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग यह उसका संज्ञान नहीं ले रहा है। मैं यहां के माध्यम से भी कहना चाहूंगा कि अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग को पीओके में जो कुछ भी हो रहा है उसका संज्ञान लेना चाहिए। और मैं पक्का विश्वास दिलाता हूं पीओके भारत का था, पीओके भारत का है और पीओके भारत का रहेगा, इसको दुनिया की कोई ताकत नहीं कर सकती। मैं माइनॉरिटी मुस्लिम भाइयों को कहना चाहता हूं, बराबर इन्होंने आपको गुमराह किया, कहते हैं कि रिलीजन के आधार पर, धर्म के आधार पर आपको हम आरक्षण नहीं है। जामिया मिलिया यूनिवर्सिटी रलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी ने एक बार ऐसे ही धर्म के आधार पर आरक्षण दिया, सुप्रीम कोर्ट ने उसे रद्द कर दिया था। मेरे भारत के संविधान में धर्म के आधार पर आरक्षण देने की कोई व्यवस्था नहीं, केवल जनता की आपूर्ति फूल छोड़कर जनता का समर्थन हासिल करना चाहते हैं। मैं कांग्रेस और बीजेपी के दोस्तों से पूछना चाहता हूं, क्या सच बोलकर राजनीति नहीं की जा सकती? कहां ये लोग देश को ले जाना चाहते? अब ये कहते हैं मोदी जी को 400 से अधिक सीटें मिल गई तो मोदी जी तानाशाह बन गए। भारत के संविधान में परिवर्तन कर, सारी सरकारों को भंग कर, पहले आजाद भारत में 90 बार 90 टाइम इलेक्टेड गवर्नमेंट को यदि किसी ने भंग करने का काम किया है तो यह अपराध कांग्रेस ने किया है। 10 वर्षों में मोदी जी ने एक भी इलेक्टेड गवर्नमेंट को भंग नहीं किया। अब ताना का ही और लोकतंत्र का जहां तक सवाल है, इमरजेंसी लोगों ने लगाई 1977 में भारत के संविधान की आत्मा प्रियम्बल जिसे कहते हैं, किस प्रियम्बल प्रस्तावना के बारे में हमारे संविधान सभा के सदस्यों ने कहा था किसी भी सूरत में इसके साथ छेड़छाड़ नहीं होगी, ऐसा हमारा पक्का विश्वास है। उसकी आत्मा भी बदल दी। बहन भाइयों, बहुत बड़े बड़े अपराध इन लोगों ने किए, जनता को अशिक्षित बनाकर रखने की इन्होंने कोशिश की, जनता के अंदर जिस प्रकार की राजनीतिक सामाजिक जागरूकता पहले पैदा करनी चाहिए किसी भी हुकूमत को, वह करने में भी इन लोगों ने कोताही कर दी। नहीं तो आज कभी भी हमारे देश की जनता इसको उखाड़ कर फेंकी। सरकार आपकी बन रही है मेरे बहन भाई, मैं नहीं कह रहा हूं, अंतर्राष्ट्रीय एजेंसियां भी अब दावा कर रही हैं भारत में तीसरी बार मोदी जी को अस्पष्ट बहुमत नहीं भारी बहुमत के साथ सरकार बनाने से दुनिया की कोई ताकत नहीं। भारत जो मैं कह रहा हूं वह विश्व की महाशक्ति बनेगा। अरे भाइयों, इसमें आप सबका बहुत बड़ा योगदान है। हमारे देश के क्रांतिकारियों ने एक जो सपना देखा था, क्रांतिकारियों के सपने को भी यदि कोई साकार कर रहा है तो हमारी सरकार मोदी जी के नेतृत्व की सरकार कर रही है। इसलिए मैं आप लोगों से अपील करने आया हूं मेरे बहन भाइयों, आप सबका केवल सहयोग ही नहीं, सभी का आशीर्वाद भारतीय जनता पार्टी को प्राप्त होगा। एक बार एक मत भी अपने घर में शेष न बचे, मैं समझता हूं कि आप सभी की जिम्मेदारी है और आप सब सौभाग्यशाली हैं। अपराजिता जी तारणी जैसी आपकी सांसद हैं शहरी कदम का शहरी स्मार्ट ऐसा हमारा मिलेगा। लोगों ने कहा मुझे प्रशांत जी अभी उसी समय के पहले आए हैं पार्टी के अंदर,
लेकिन यदि वह बोल रहे थे तो मैं सुन रहा था, मुझे लग रहा था कि वे कुछ ही समय से नहीं आए हैं, इनका मन वर्षों से भारतीय जनता पार्टी के। तो भाग्यशाली हैं आप, यहाँ के दोनों सांसद और विधानसभा के प्रत्याशी हैं जैन मेरे बहनों भाई। और सुन लीजिए, ध्यान से सुनिए, कान खोल कर सुनिए, आप केवल सांसद नहीं चुन रहे हैं, नहीं समझे हो जो समझे हो दूसरे के काम में बता रहे, आप केवल सांसद नहीं चुन रहे हैं, समझ गए आपके मंदिर सारा काफी तालियां बजा दो। फिर कभी भविष्य में मिलेंगे आपसे, आपका तो बहुत बहुत धन्यवाद। बोलिए नारायण माता की जय। धन्यवाद गण मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड उत्कल भंग विंध्य हिमाचल जमुना गंगा उच्छल जलधि तरंग तब शुभ नामे जागे तब शुभ आशीष मागे गाए तब जय गाथा गण गण मंगल गायक जय हे भारत भाग्य विधाता जय हे जय हे जय हे जय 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 हे भारत।